सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो अक्षय चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों आज करने वाले हैं JBL ब्लूटूथ स्पीकर की अनबॉक्सिंग। चलिए देखते हैं। अभी इसे अनबॉक्स करते हैं। स्वैग से करेंगे सबका स्वागत। ये JBL ब्लूटूथ स्पीकर 1600 रुपये का अमेज़ॉन से बुलाया है। यह है JBL ब्लूटूथ स्पीकर। यहाँ पे JBL का लोगो दिया है। JBL Go, ब्लूटूथ, 5 आवर्स बैटरी बैकअप, माइक्रोफोन। देखते हैं इसे ओपन करके इसके साथ और क्या आया है। इसे साइड में रखते हैं। JBL का यहाँ पे भी लोगो दिया है और बैक साइड में भी लोगो दिया है। यह है JBL का ब्लूटूथ स्पीकर। बहुत ही कॉम्पैक्ट है। इसे साइड में रखते हैं। एक और छोटा सा बॉक्स आता है। इसमें क्या निकलता है देखते हैं। माइक्रो USB केबल चार्जिंग के लिए। आप मोबाइल का चार्जर भी लगाकर इसको चार्ज कर सकते हो। साथ में आते हैं JBL के मैनुअल। ये भी मैनुअल है। यहाँ पे बेसिक इंफॉर्मेशन दी है। साथ में और भी एक मैनुअल है, वारंटी कार्ड्स। और इसे साइड में रखते हैं। यहाँ पे कॉल पिकअप करने के लिए बटन दिया है, वॉल्यूम कम ज़्यादा करने के लिए बटन दिया है, ब्लूटूथ बटन है, ऑन ऑफ के लिए बटन है। यहाँ पे ऑक्सिलरी स्लॉट है, माइक्रो USB स्लॉट है चार्जिंग करने के लिए, और कैरी करने के लिए एक होल्ड स्लॉट। बैक साइड में एक JBL का लोगो है। इसकी क्वालिटी बेहतर है। JBL साउंड क्वालिटी के लिए कभी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है। इसकी बेहतर साउंड क्वालिटी रहती है। चलिए चेक करते हैं। ऑन करते हैं। पहले ऑन हो चुका है। अभी ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं। ब्लूटूथ ऑन करते हैं। कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट हो चुका है। सॉन्ग्स प्ले करते हैं। इसमें आपको बेहतर साउंड क्वालिटी मिलती है। JBL साउंड क्वालिटी के लिए बहुत अच्छा है। आप ये स्पीकर अमेज़ॉन से परचेस कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। इसकी प्राइस लगभग 1700 या 2000 के बीच मिल जाएगा। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को साथ ही साथ सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। Thanks for watching.